मित्रों नमस्कार। आज हाजिर हैं हम छाती में जमे बलगम, सूखी खांसी, अस्थमा अटैक के विषय में बात करने के लिए। एक पान लीजिए, उसमें एक चुटकी अजवाइन डाल के अच्छी तरह से फोल्ड करके मुंह में डाल लीजिए। उसको अच्छी तरह से कंज्यूम करें, उसका थूक बाहर ना निकालें, निकल जाएं। अच्छी तरह चबा चबा कर पान को कंज्यूम कर लें। आप अगर चाहें तो ऊपर से पानी भी पी सकते हैं, ना चाहें तो नहीं पी सकते। इससे आपको खांसी में, बलगम बाहर निकालने में, अस्थमा अटैक में बहुत ज़्यादा आराम पड़ेगा।